नॉर्मल कॉफ वर्सेस एस्थमा इन किड्स। हर बार खांसी को नॉर्मल समझ लेना सही नहीं है। अगर कॉफ बार बार रात में हो या बच्चा खिलने के टाइम ब्रेथलेस हो जाए, इट मे बी एन अर्ली साइन ऑफ एस्थमा। एस्थमा मैनेजेबल है अगर टाइमली डायग्नोज हो जाए। डिले करने पर कॉम्प्लिकेशन बढ़ जाती हैं। सो पेरेंट्स को अलर्ट रहना चाहिए, स्पेशली जब कॉफ 2-3 वीक्स से ज्यादा कंटिन्यू करे। डायग्नोसिस सिंपल है और ट्रीटमेंट इफेक्टिव, सो डोंट इग्नोर इट।